वाह, लगता है हमारे बीच एक बहादुर लड़का है। तुम में इसे झेलने की हिम्मत है? तुम्हें डर तो नहीं लग रहा ना? इस पूरे जंगल में तुम जैसे बहादुर लोग टिक नहीं पाए। मैं तो बस आपका नाइफ लौटा रही थी। ओह, थैंक यू ग्रास निंजा। इस ग्रास निंजा, मेरे ख्याल से तुम्हें मेरे इतने करीब तभी खड़े होना चाहिए अगर तुम्हें अपनी सलामती की फिक्र ना हो। माफ कीजिए, वो तो बस इसका जख्म और आपके नाइफ की धार देखकर मैं बस थोड़ी एक्साइटेड हो गई थी सेंसे। मेरा इरादा गलत नहीं था। गलतियों को मौका मैं भी नहीं देती। क्या मैं भी अपनी जीप के साथ ऐसा कर सकता हूँ?